السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عظيم المرتبة جليل القدر علماء الكرام وارثين علوم القرآن صلى الله عليه وسلم وجميع بزرگان الملت آدام الله الجزم العالية، قابل اکرام جميع سامعین اکرام حفظهم الله تعالى. ہم پر اللہ پاک کا بے حد احسان ہے کہ اس نے ہمیں ربیع الاول شریف کے مبارک مہینے میں، جبکہ 12 ربیع الاول شریف اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دنیا میں تشریف آوری کی تاریخ ہے، صبح صادق کو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں آفتاب رسالت بن کر چمکے ہیں، مہتاب نبوت بن کے طلوع ہوئے ہیں. آپ کی تشریف آوری سے سارے عالم میں جو گمراہیوں بدعمالیوں کے کھٹاچوں پندھیرے چھائے ہوئے تھے سب ختم ہوئے، ہر طرف ہدایت کے انوار چمکنے لگے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو چمکتا ہوا سورج فرمایا ہے. اللہ نے حبیب کے بے مثال بے گنتی اوصاف دلیلہ بیان فرمائے ہے، اتنے خوبیاں بیان فرمائے ہیں اللہ نے حبیب کے ہم گن نہیں سکتے. اس میں سے ایک خوبی یہ بھی بیان فرمایا اللہ نے کہ آپ روشن چراغ ہیں، روشن سورج ہے. حکایت کریمہ میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایہا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا، یا ایہا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا، وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا. صدق الله العلي العظيم. اللہ پاک اپنے حبیب سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بیان کرتے ہوئے فرماتا ہے، یا ایہا النبی، اے پیارے نبی، انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا، بے شک میں نے آپ کو شاہد بنا کے بھیجا، امت کے لیے گواہی دینے والا بنا کے بھیجا. قیامت کا دن ہوگا، سارے انبیاء بھی جمع ہوں گے، ان کی امتیں بھی جمع ہوں گی، تو اللہ تعالیٰ امتوں سے پوچھے گا، جو لوگ انبیاء کی بات کا انکار کر دیے تھے، انبیاء کی باتوں کو نہیں مانتے تھے، ان سے اللہ پوچھے گا، تم نے مجھے کیوں نہیں مانا، میری بات کو کیوں نہیں تسلیم کیا؟ تو یہ لوگ بولیں گے، ہمارے پاس کوئی نبی آئے نہیں، ہمارے پاس کوئی ہدایت کرنے والے تشریف نہیں لائے، ہم کو کوئی سمجھانے والے نہیں آئے. تو اللہ پاک انبیاء کرام سے فرمائے گا، اے نبیوں، اے رسولوں، میں تم کو ذمہ داری دیا تھا میرے طرف سے ہدایت پہنچا دینے کی، میرے طرف سے پاکیزہ اعمال، پاکیزہ اخلاق، پاکیزہ عقیدے کی تعلیم دینے کے لیے میں تم کو ذمہ داری سونپا تھا. یہ لوگ کہتے ہیں کہ تم نے اپنی ذمہ داری پوری نہیں کی، ان کے پاس میری ہدایت نہیں پہنچائی، میرے تعلیمات ان کے پاس نہیں پہنچائے. تو انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام رب کے دربار میں عرض کریں گے، پروردگار، ہم نے پہنچا دیا ہے تیرے پیغام کو، ہم نے پہنچا دیا ہے. یہ لوگ جو کہہ رہے ہیں نہیں پہنچا ہے، یہ جھوٹ ہے. ہم تو پیغام پہنچا دیے تھے، تیری باتیں پوری قوم تک پہنچا دیے. یہ لوگ سن کر بھی ہماری بات نہیں مانے،
तो अल्लाह पाक इन पैगंबरों से फरमाएगा, तुम पहुंचाए थे तो फिर दलील लाओ, तुम्हारी दलील क्या है? तुमने मेरा पैगाम पहुंचाया, दलील चाहिए, क्योंकि लोग कहते तुमने नहीं पहुंचाया और तुम कहते हो पहुंचाया, दलील दो पहुंचाने की क्या है, कौन गवाह है कि तुमने पहुंचाया है? तो इधर से ये उम्मत आगे बढ़ेगी, हबीबे पाक की प्यारी उम्मत आगे बढ़ेगी, इसके उलमा आगे बढ़ेंगे, इसके औलिया अल्लाह आगे बढ़ेंगे, हैदराबाद दखन के यूसुफ बाबा शरीफ बाबा वो आगे बढ़ेंगे, इधर से जहांगीर पीरा बुरहानुद्दीन पीरा वो आगे बढ़ेंगे, इधर से यदि बाबा शरफुद्दीन खिरला अलैहिम रहमतुर रिजवान ये आगे बढ़ते रहेंगे, इधर से बड़े औलिया इकराम आगे बढ़ेंगे, उधर से ताजदार दखन हजरत सैयदी बंदा नवाब ये सूदराब बुलंदबाजों आगे बढ़ेंगे, इधर से हिंदुस्तान के वलियों के सुल्तानों इमाम हुजूर गरीब नवाज रज़ियल्लाहु अन्हु आगे बढ़ेंगे, इधर बगदाद के शाह मौलिया के ताजदार सैयदना गौसुल आजम दस्तगीर रजी अल्लाह अन्हु आगे बढ़ेंगे, उधर से मुहद्दिसीन आएंगे, इधर से मुफस्सिरीन आएंगे, उधर से फुकहा आएंगे, इधर से औलिया अल्लाह की बड़ी बड़ी जमातें आए, औलिया अल्लाह की एक जमात अब्दाल बड़े दर्जे के वली आएंगे, उधर मुजबा और बड़े दर्जे के वली है, और बड़े दर्जे के वली अफराद ऐसे बड़े बड़े दर्जे के औलिया किराम आएंगे, उधर से अहले बैत मुस्तफा तकरीर आएंगे, इधर से सहाबा किराम आएंगे, सब आगे बढ़कर क्या कहेंगे, अय अल्लाह हम गवाही देते हैं कि तेरे पैगंबरों ने तेरा पैगाम तेरे बंदों तक पहुंचा दिया है, नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम तक तेरा पैगाम पहुंचा दिया है, हूद अलैहिस्सलाम अपनी कौम तक तेरा पैगाम पहुंचा दिए है, सालेह अलैहिस्सलाम तेरा पैगाम अपनी कौम तक पहुंचा दिए है, इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम ने तेरा पैगाम अपनी कौम को पहुंचाया, इस्माइल ज़बीहुल्लाह अलैहिस्सलाम ने तेरा कौम तेरा पैगाम कौम तक पहुंचा दिया है, हजरत मूसा कलीमुल्लाह अलैहिस्सलाम तेरा पैगाम कौम तक पहुंचा दिए है, हजरत ईसा रूहुल्लाह अलैहिस्सलाम तेरा पैगाम कौम तक पहुंचा दिए है, अल्लाह पैगंबरों से पूछेगा गवाही लाओ, तो ये उम्मत के औलिया उलमा आगे बढ़ के कहेंगे हम गवाही देते हैं कि अंबिया ने तेरा पैगाम पहुंचा दिया है। लेकिन वो गवाही कबूल होती है कानून के लिहाज से, जो देख कर दे रहे हो गवाही, हमने ये उम्मत के वो उलमा जिन्होंने वो औलिया जिन्होंने गवाही दी, पैगंबरों के जमाने में थे ही नहीं प्यारे नबी के उम्मत के उलमा औलिया, ना नूह अलैहिस्सलाम के जमाने में है, ना हजरत सालेह अलैहिस्सलाम के जमाने में है, ना हजरत हूद अलैहिस्सलाम के जमाने में है, ना हजरत शुआइब अलैहिस्सलाम के जमाने में है, इन्होंने देखा ही नहीं है अंबिया को पैगाम पहुंचाते हुए, देखा ही नहीं है तो फिर गवाही कैसे कबूल होगी? अब अल्लाह पाक बोलेगा तुमने कैसे गवाही दी, तो ये तो उलमा औलिया बोलेंगे हमने कुरान में पढ़ा है, तूने कुरान में आयत उतार के फरमाया, क्या इन तमाम अंबिया ने मेरा पैगाम अपनी कौम तक पहुंचाया, लेकिन जिनको मानना था माने, जिनका जिनको इनकार करना था इनकार किए, हमने कुरान में पढ़ा और यकीन कर लिए, और जो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चादर सुने उस पर हमने यकीन किया, इस इल्म की बुनियाद पर हम गवाही देते हैं, देखे तो नहीं लेकिन कुरान और हदीस पर यकीन करके गवाही देते हैं, फिर भी कानून के लिहाज से गवाही के वो गवाही चलेगी जो आंखों से देख कर हो, तो इधर प्यारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की दरबार में अर्ज करेंगे, अय परवरदिगार मैं गवाही देता हूँ मेरी उम्मत सही कह रही है, इनकी गवाही सच है, यकीनन तेरे अंबिया ने तेरा पैगाम अपनी अपनी कौम तक पहुंचा दिया है, प्यारे नबी के गवाही देने के बाद अल्लाह अंबिया की ताईद में फैसला कर देगा, इसलिए कि उम्मत को पे देखे गवाही दे रही है, लेकिन मुस्तफा की गवाही बगैर देखे नहीं है, आदम अलैहिस्सलाम के पेशानी में नूरे मुस्तफा चमक रहा था, आदम अलैहिस्सलाम जो बातें हिदायत कर रहे थे नूरे मुस्तफा देख रहा था, नूह अलैहिस्सलाम की पेशानी में नूरे मुस्तफा चमक रहा था, जो पैगाम को
पहुंचा रहे थे, ये देख रहा था हूद सालेह अलैहिस्सलाम पैगाम पहुंचा रहे थे, नूरे मुस्तफा की पेशानियों से देख रहा था। इस तरह अंबिया किराम अलैहिस्सलाम पैगाम पहुंचा रहे थे, प्यारे नबी का नूर जो इन अंबिया की पेशानियों में चमक रहा था वो देख रहा था। तो प्यारे नबी जो गवाही दे रहे हैं, देखी हुई गवाही दे रहे हैं, देखने वाले की गवाही के बाद गवाही कबूल कर ली जाती है। इसलिए अल्लाह ने फरमाया, ऐ हबीब, ऐ प्यारे नबी, हमने तुमको उम्मत का गवाह बना के भेज। सुभानअल्लाह, सुभानअल्लाह, नारे फरमाता है, यह हबीब की उम्मत दरमियानी दर्जे की उम्मत है। क्या मतलब? इधर अंबिया उनकी कौम है, ये गवाही दे रहे, वो नबी कह रहे पैगाम पहुंचा दिए, उनकी कौम कह रहे नहीं पहुंचा है। इधर बीच में ये उम्मत है, ये गवाही देती है नबी तक कहते हैं, तो ये दरमियान में है। इधर प्यारे नबी उम्मत की तारीफ करते हैं, मेरी उम्मत सही गवाही दे रही है, तो इधर प्यारे नबी है, इसलिए उम्मत कहा गया इसको दरमियानी उम्मत, क्योंकि इनकी गवाही की इनकी गवाही की तारीफ मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए। इसलिए अल्लाह ने फरमाया, मेरे हबीब, मैंने तुमको गवाह बना के भेजा, और गवाह के लिए जिस वाकई की गवाही दे रहे हैं वो वाकई को देखना जरूरी है, वाकई के पास मौजूद होना जरूरी है, नगरों में होना जरूरी है। इससे मालूम हुआ आदम अलैहिस्सलाम से लेकर ईसा अलैहिस्सलाम तक हर नबी का पैगाम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आंखों के सामने गुजरा। सुभानअल्लाह, अल्लाह ने ऐसा ही गवाह बना के भेजा है, और आज तक भी उम्मत को देख रहे हैं हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हमारे अच्छे आमाल भी देख रहे हैं, हमारे बुरे आमाल भी। क़यामत तक तो अल्लाह ने आपको बता दिया। एक हदीस शरीफ सुनाता हूँ, ये प्यारे नबी का ऊंचा मुकाम है, अल्लाह जब गवाह बनाया है तो उनको उनको देखने वाला मुशाहदा करने वाला भी बनाया है। आदम अलैहि सलाम के क़यामत तक हर चीज आपके सामने है। मैं एक हदीस शरीफ सुनाता हूँ, प्यारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक मरतबा हजरत अब्दुल रहमान इब्ने हजरत सैयदुना अब्दुल रहमान रजी अल्लाह तआला के रावी है, प्यारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह ने फरमाया, राई तो रब्बी थी अहसनी सूरत, मैंने मेरे रब को ख्वाब में बड़ी अच्छी सूरत में देखा। अरे खुद प्यारे नबी अपनी सूरत देखे इंतहाई हसीन जमील है, जब रब को देख रहे थे खुद हबीब की चेहरा उस वक्त हसीन जमील नजर आ रहा था। अपनी हसीन जमील सूरत ये हालत में प्यारे नबी फरमा रहे, मैंने रब को देखा, राय तो रब्बी से अहसनी सूरत, अच्छी सूरत, ये अच्छी सूरत मुस्तफा की खुद अपनी नजर आ रही थी, उधर रब को देख रहे थे, जब देख रहे थे तो खुद आपने अपने को देखा, आप हसीन थे कल। इसलिए ये तक मतलब बता है कि अल्लाह की कोई सूरत और शक्ल नहीं होती, अच्छी सूरत में हो तो मुस्तफा अपनी अच्छी सूरत में ख्वाब में देख रहे, बड़े हसीन सूरत में है, रब का जलवा देख रहे हैं। राय को रब्बी ये आपसे नहीं सूरत थी, मैंने मेरे रब को देखा जबकि मैं खुद अपने आप को हसीन सूरत में पा रहा था। तो अल्लाह ने पूछा, काला फीमा यख्तसिमुल मलाउल आला, ऐ मेरे हबीब बोलो, ये आला दर्जे के जो फरिश्ते आसमानों पर है किस बारे में बातें कर रहे हैं, क्या गुफ्तगू कर रहे हैं, बोलो। कुल तो ला आलम, मैंने कहा है अल्लाह मुझे नहीं मालूम ये फरिश्ते क्या बातें कर रहे हैं। मलाए आला बोले तो सातों आसमान पार जन्नत है, जन्नत के पार अर्श इलाही है, अर्श इलाही को उठाए हुए फरिश्ते, अर्श इलाही को घेरे हुए फरिश्ते वो बातें कर रहे हैं। अल्लाह पाक पूछता है, ऐ हबीब बताओ ये बड़े दर्जे के फरिश्ते क्या बातें कर रहे हैं। तो मैंने कहा कुल तो ला आलम, मैंने कहा अल्लाह मैं नहीं जानता। तो काल प्यारे नबी ने फरमाया, फवजा यदहु बैन कतिफैही, तो अल्लाह ने अपना दस्ते रहमत मेरे दो शानों के पीठ पर
दो शानों के बीच में रखा वजह तो बढ़ा पाई ना सदिय, तो मैंने अल्लाह की पैदान के उसूल की ठंडक को अल्लाह जो मुझे अता फरमा रहा था अपने खास नेमत से और असरार में उसकी ठंडक को अपने दो छातियों के बीच में पा रहा था। दो छातियों के बीच में से मुराद दिल की तरफ इशारा है, मैं दिल के अंदर अल्लाह की अताओं की ठंडक पा रहा था। तो क्या हुआ, फराइ अल्लाह ने फवद आया दहु बैन कतिपै फवजत सुबर्दा बैन सदियै फालिम तुमा फिस समावाति वल अर्ध, तो मैंने आसमानों में जमीनों में जो कुछ है मैंने सब जान लिया। सुभान अल्लाह, एक दस्ते रहमत कुछ पर रखा, दिल में उसका असर महसूस हुआ और प्यारे नबी फरमाते आसमान जमीन की हर चीज मैंने जान लिया। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। قال فيما يختصم الملا والعلا, फिर अल्लाह ने फरमाया आप बोलो हबीब, अब बोलो ये फरिश्ते किस बारे में बातें करते हैं। उनसे फिर कफारा थी वह दराजा, मैंने कहा कफारे और दराजात के बारे में, यानी कौन से नेकियां करने से गुनाह मिट जाते हैं, होने वाले गुनाह बाद अच्छे आमल की वजह से अल्लाह पूरे जो बुराइयां है गुनाह है मेर देता है। तो ये आप फरमा रहे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये आलम आला के फरिश्ते इस बारे में बात कर रहे हैं कि ये इंसान जो गुनाह करते हैं किन आमाल से इनके गुनाह मिटते हैं, वो क्या आमाल है वो बातें कर रहे हैं, और कौन से आमाल करने से अल्लाह के पास बड़ा मुकाम मिलता है, बड़े दर्जे मिलते हैं, इस बारे में बातें कर रहे हैं। ये बोल कौन, प्यारे नबी ने फरमाया फरिश्ते ये बातें कर रहे, एक मिनट पहले बोले अल्लाह मैंने जाना, अल्लाह ने दस्ते कर्म रखा तो फौरी बोले मैंने जो कुछ आसमानों में है जमीनों में है हर चीज मैंने जान लिया। तो अल्लाह ताला एक वक्त में तो आसमान और जमीन की कोई चीज पोचीदा ही नहीं रखा है, आपने बता दी अब क्या बातें कर रहे हैं अर्श के पास और जमीन पे ठहर के उनकी बातें बता रहे। इस तरह अल्लाह ने अर्श वालों की बातें जमीन में मुस्तफा के सामने पेश कर दिया, ये शान अल्लाह ने हबीब को अता फरमाया है। इस तरह कई कलिमात आखा के हैं जिसमें प्यारे नबी फरमाते अल्लाह ताला ने मुझ पर हर चीज दाहिर फरमा दी। एक और हदीस शरीफ है, इसके रावी हजरत इब्न अब्दुल्लाह इब्न उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु, अब फरमाते हैं अब्दुल्लाह इब्न उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الله قد رفع لي الدنيا, बेशक अल्लाह ने मेरे लिए पूरी दुनिया जाहिर कर दी है। ان الله قد رفع لي الدنيا, पूरी दुनिया मेरे सामने जाहिर कर दिया रब ने। فانا انظر اليها, तो मैं पूरी दुनिया की तरफ देख रहा हूं। فانا انظر اليها इला मा हुआ कायनुन फीहा इला यौमिल कयामा, और कयामत तक दुनिया में क्या क्या होने वाला है वो सब देख रहा हूं। कैसे देख रहा हूं, जैसे मैं अपनी सहेली को देख रहा हूं ऐसे पूरी कायनात को देख रहा हूं। प्यारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया पूरी दुनिया अल्लाह ने जाहिर कर दिया, पूरी दुनिया की तरफ हो रहा है, मशरिक मगरिब शुमाल जुनूब सब मुस्तफा के सामने देखो। तो हबीब ये नहीं फरमा रहे जो मौजूद है वो भी और जो कयामत तक होने वाला है वो सब भी, मुझ पर मैं सब जान लिया। कान नम अंदू इला कप्पी आदि, ऐसे देख रहा हूं जैसे मैं अपनी हथेली को देखता हूं। हथेली कैसा आसानी से नजर आती है, पूरी कायनात के मशरिक व मगरिब शुमाल व जुनूब हबीब को अलानिया नजर आते हैं। इसलिए अल्लाह ने फरमाया मैंने हबीब को शाहिद बना के भेजा, गवाह बना के भेजा, हमारे सारे आमाल हबीब पाक के सामने जाहिर होते रहते हैं। तो अल्लाह ने एक बात बताया हबीब का, क्या, बेशक हबीब मैंने आपको मैंने शाहिद बनाया गवाह बनाया, वो मुबशिरन और खुशखबरी देने वाला बना, खुशखबरी यानी जो भी
अल्लाह ताला की बातें मैं पहुंचा रहा हूं, अल्लाह मेरे तवज्जुह से जो बातें तुम तक पहुंचा रहा है, जो भी शख्स मेरी बातों को मानेगा और अमल करेगा उसको खुशखबरी देने वाला बनाकर भेजागा। क्या खुशखबरी? अल्लाह इससे राजी है, अल्लाह इससे खुश है, दोजख के अज़ाब से बचा लेगा, जन्नत की पहाड़ों में दाखिल करेगा, जन्नत की आला नेमतें ऐसी के दुनिया में कभी आदमी ने ऐसी आला नेमतें देखा नहीं है, न किसी दहन ने सोचा है। जितनी आला नेमतें सोचो वो अमीर मामूली है। अल्लाह ने बंदों के लिए जन्नत में जो नेमतें छुपा के रखा है वो आला तरीन नेमतें है, तो वो बशारत सुनाने के लिए हबीब को अल्लाह ने भेजा है। प्यारे नबी से अल्लाह खुद फरमाता है, मैं तुम्हें बशारत देने वाला बनाकर भेजा गया हूं। जो भी रब की बात को मान लेगा, मुस्तफा के जरिए अल्लाह बात पहुंचाएगा, मुस्तफा जैसे ही पैगाम पहुंचा दे लोग मान लेंगे, उस पर अमल करेंगे, उनको मैं कुछ खबरी देने वाला बनाकर भेजा गया हूं। वो नजीर और मुझे डराने वाला बनाकर भेजा गया। क्या मतलब? जो मेरी बात नहीं मानेंगे, अल्लाह ताला मुझे बातें बताया है, मैंने पहुंचाया है, तो अल्लाह की बातों को जो नहीं मानेंगे, इनकार करेंगे, उनको खुदा के गज़ब से डराने वाला बना के भेजाऊं। क्यों? अल्लाह ताला दहक के शोले भी तैयार करके रखा है, जहन्नम का अज़ाब भी तैयार करके रखा है। प्यारे नबी के जरिए अल्लाह ने बता दिया, जो बात मेरी नहीं मानेंगे उनको डरा दो मेरे हबीब, ये मरने के बाद तुम आग के शोलों में डरा दिए जाओगे। इस तरह प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने उम्मत का गमखार बना के भेजा, हमदर्द बना के भेजा, ताकि आने वाली मुसीबतों से इनको बचा ले, अल्लाह की नेमतों की खुशखबरी देकर अल्लाह के कलाम के दरवाजे बढ़ाए, अल्लाह के नाफरमानी पर अज़ाब से डरा के अल्लाह के कुर्ब तक पहुँचाए, अल्लाह के करीब करने के लिए हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा उम्मत को बड़े प्यारे अंदाज से, बड़े शफीकाना अंदाज में, मोहब्बत भरे अंदाज में, तो कर्म के जरिए बड़े ही प्यारे अंदाज में आपने पैगाम को पहुंचाया, और प्यारे नबी के खुद अखलाक शरीफा लाजवाब थे, प्यारे नबी के आमाले शरीफा का कोई मिसल नहीं था। आखा के अखलाक करीमा देखकर, आमाले सालेहा देखकर लोग पहले ही मुतासिर थे, और आखा की बातें सुन सुनकर आखा के दामन से वाबस्ता होते चले गए, होते चले गए। आज हम देख रहे हैं, एक जमाना था अभी तन्हा थे, कोई आपके साथ नहीं था, और मानते मानते उम्मत बढ़ते रही, दामन थामने वाले बढ़ते रहे। आज देख रहे हैं मशरिक से लेकर मगरिब तक, शुमाल से जुनूब तक, और जमीन से अर्शे इलाही तक प्यारे नबी का कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह चमक रहा है, बुलंदियों पे लहराते नजर आ। हबीब पाक की पाकीदा कोशिश का नतीजा। आपने आपके पैगाम पहुंचाने में काफी तकलीफें उठाना बर्दाश्त करना पड़ा, लोगों ने देखा इनकी बात हमें पसंद नहीं है, बेअदबियां भी किए, आप पे तकलीफ के मुख्तलिफ तरीकों को अपनाया, लेकिन प्यारे नबी अल्लाह के बंदों के साथ हमदर्दी को नहीं छोड़ा, बंदों के साथ जो प्यार का मामला है वो नहीं छोड़ा। प्यारे नबी खामोश बैठ जाते, लोग अपनी मर्जी के मुआफिक जिंदगी गुजार लेते, मरने के बाद मुसीबत में पड़ जाते। अल्लाह ताला ने, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के बंदों को मुसीबत से बचाने के लिए, आने वाली आफतों से बचाने के लिए, आने वाले इनामात तक पहुंचाने के लिए खुद मुसीबतों को बर्दाश्त करने तैयार हो गए। हबीब पाक की मिसाल एक घनेदार दरख्त की तरह है, घनादार दरख्त खुद धूप की तपिश को सहता है, लेकिन उसमें रहने वालों को छाया देकर राहत पहुंचाता है। तो मैं अर्ज कर रहा था, अल्लाह के हबीब की अल्लाह के बंदों से मोहब्बत है, सारे बेअदबियां सुन रहे हैं मगर रब का पैगाम पहुंचाते चले जा रहे हैं। नतीजा क्या हुआ? आज हम देख रहे हैं मशरिक से मगरिब तक, शुमाल से जुनूब तक, बड़े बड़े बादशाहों के महलात में भी इस्लाम के अनवार चमके, और बड़े बड़े रुआसा के महलात में भी चमके, शहरों में भी चमके, गांवों में भी चमके, देहातों में भी चमके, जंगलात और पहाड़ों में भी ऐसे लोग नजर आएंगे जो अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का परचम बुलंद करते नजर। मतलब अल्लाह ने हबीब के जरिए उम्मत को हिदायत दिया, इनके आने वाली जिंदगी संवार लिया। एक अभी दुनिया की जिंदगी में हम जैसे भी जिंदगी गुजारो, यहाँ पर पकड़ की जगह नहीं, अल्लाह अदाब नहीं देता,
सवाब भी नहीं देगा। ये सिर्फ आजमाइश की जगह है। जो आजमाइश की जगह में कामयाब हो जाए, आजमाइश से अल्लाह दुनिया में हमको इसलिए भेजा, मेरी बात कौन सुनते है कौन नहीं सुनते इसे के लिए भेजा है। इसीलिए जितने इंसानों को भेजते जा रहा, बुला लेते जा रहा, किसी को भी हमेशा के लिए नहीं रखा। मरने के बाद क्या करेगा? जो अल्लाह की बात सुनेंगे नेमतों में रखेगा, रहमतों में रखेगा, जो नहीं सुनेंगे आदाबों में रहेंगे। तो इस तरह क्योंकि प्यारे नबी को मालूम, अल्लाह ने बता दिया है, एक मर्तबा शबे मेराज आका ने दोज़ख का भी मुशाहदा किया, जन्नत के अंदर सैर भी किए हैं। आका को इसलिए मालूम है जन्नत के अंदर क्या क्या आला दर्जे की नेमत है, दोज़ख में कैसे भयानक अज़ाब है। इसलिए हमेशा उम्मत के गम में रहते थे, दिन भर कोशिश करते थे ये नजात पाले। नजात के लिए अल्लाह का पैगाम जरूरी है मानना, उसके लिए कोशिश करते। रातों में उठते तो क्या करते? इबादत तहज्जुद की नमाज में उठते, तहज्जुद पढ़ते, तहज्जुद की नमाज पढ़ के फिर अल्लाह की दरबार में हाथ उठाते, दुआ करते, अल्लाह तेरे बंदों को तो हिदायत दे दे, इनके दिलों को फेरना तेरे हाथ में है, इन्हें हिदायत नसीब फरमा दे, और जिन्हें हिदायत दिया है अच्छे आमाल की तौफीक दे दे, जहां गलत आमाल हो रहे हैं इन्हें माफ कर दे परवरदिगार। रातों में उठ के रोते थे, अपनी रात के लिए नहीं अपनी उम्मत को बचाने के लिए रोया करते थे। सुभानअल्लाह सुभानअल्लाह, सरकार ये शाहिद और मुबशिर जो अल्लाह ने कहा शाहिद बना के भेजा गवाह पूरी उम्मत के, मुबशिर अल्लाह की बात को मानने वालों को अल्लाह के मुख्तलिफ इनामात की खुशखबरी देने वाला, वह नजीरा इनकार करो तो डराने वाला। खुशखबरी देना भी अल्लाह के खरीद करने के लिए है, डराना भी अल्लाह के खरीद करने के लिए। हबीब हबीब को तो अल्लाह बहुत कुछ दिया, उन्होंने मांगा नहीं अता किया, इतना दिया इतना दिया, कायनात में आज के बराबर किसी को नहीं दिया, ऐसे बड़े बड़े मरातिब मुकामात दिया बगैर मांगे के दिया। हबीब को तो अल्लाह से अपने लिए मांगने की कुछ भी जरूरत नहीं थी, जो मांगते थे हमारे लिए मांगते थे, और इसमें तफरीका नहीं है, हर इंसान के आप हमदर्द थे। इसीलिए अल्लाह ने फरमाया वरना अरसलना का इल्ला रहमतन लिल आलमीन, हबीब हमने सारे जहां वालों के लिए आपको रहमत बना के भेजवाया। सुनाता हूँ उम्मत के साथ जो हमदर्दी जहाज थी आका को, एक मरतबा यही पैगाम पहुंचा रहे थे, लोगों सुनो मेरे बात को मान लोगे तो मरने के बाद की जिंदगी बेहतर हो जाएगी, दुनिया की जिंदगी तो अपने हाथों में रखा गया अच्छी गुजार ले, मरने के बाद अल्लाह की बात माने तो सलामती है, राहत है, रहमत है, नहीं तो मुसीबत है। अल्लाह ने उसको छुपा के रखा, हमें नजर नहीं आता है, उसी छुपी हुई बात को बताने अल्लाह नबियों को भेजता है, नबियों का इंतखाब फरमाता है। अब प्यारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत को बचाने के लिए अल्लाह की तौहीद को बताए, भाई पूरी दुनिया को अल्लाह ने पैदा किया, अल्लाह को किसी ने पैदा नहीं किया, और अल्लाह पैदा भी हो भी नहीं सकता, क्यों? पैदा वो होता है जो कभी ना हो, अल्लाह कब नहीं था पैदा होने के लिए, हमेशा से है अल्लाह, हमेशा रहेगा। जो चीज नहीं होती है उसे पैदा करना, अल्लाह हमेशा से है, उसको पैदा होने की आदत ही नहीं है। इसलिए जो खुद से है कायनात को पैदा करने वाला है अल्लाह ने कहा वही माबूद होगा, उसी की इबादत की जाएगी, और जो पैदा होने वाला है वो खुद अल्लाह की इबादत करेगा, उसकी इबादत नहीं की जाएगी। खुद हबीब बोले मैं खुद भी माबूद नहीं हूं, बड़े बड़े अंबिया वो भी माबूद नहीं है, तो आम मखलूक की बात नहीं, खुद हबीब ने अपने के बारे में भी फरमा मैं भी नहीं हूं, मैं भी उसी की इबादत करता हूं, मैं भी उसी के आगे गर्दन खम करता हूँ, मैं भी उसी के बारगाह में सजदा रेज होता हूँ, सुबह फर्जों में तो रातों में तहज्जुदों में, ये दिन में ये रात में वो, तो खुद हबीब अपने को भी कहते मैं भी माबूद नहीं हूँ अल्लाह ही माबूद है। सुभान अल्लाह, यहाँ किसी को बुरा कहने का भी मकसद नहीं, तो बुरा कहना भी नहीं है, क्यों? खुद हबीब कह रहे मैं भी नहीं हूँ तो बुराई का मसला ही नहीं है, ये बुराई होती तो खुद हबीब ये क्यों कहते? इतनी बात भी समझ में आती है हमारे को। अब हम देखिए औलिया अल्लाह का अदब करते हैं, अंबिया का अदब करते हैं, किस तरह उनकी अजमत हमारे सीनों में बताने की जरूरत नहीं, मगर हम बंदा नवाज को तारे तकन के वलियों के सुल्तान कहते हैं, मगर फिर भी कहते हैं ये भी माबूद नहीं है, ये भी अल्लाह की बंदगी करने वाले, अल्लाह अकेला माबूद।
अब हुजूर गरीब नवाज रजी अल्लाह अन्हु औलिया हिंद के सुल्तान है, उनको भी इतना बड़ा मुकाम है, फिर भी कहते ये भी खुदा नहीं है, ये खुद खुदा की इबादत करते हैं। तो हमने किसी एक खास नहीं किया है, हमने बड़े बड़े हस्तियों को अंबिया रसूल इज़ाम को भी कहा है ये भी अल्लाह के बंदे हैं, ये खुद भी अल्लाह की इबादत करते हैं, अल्लाह अकेला माबूद है, इसमें गाली गलौज का भी मसला नहीं है। क्योंकि ये गाली होती तो हम अंबिया को अंबिया के बारे में क्यों अकीदा रखते हैं, ये अकीदा गाली होता तो अंबिया के बारे में इतना गाली का अकीदा नहीं रखते। औलिया के लिए नहीं मालूम है, गाली नहीं है, एक हकीकत है। अरे मखलूक नहीं थी तब भी वो माबूद था, किसी के खिलाफ गाली की क्या बात है, कुछ भी नहीं थी इबादत किसी की तब भी वही माबूद था। तो अब इसमें किसी की मुखालफत का भी मसला नहीं है, लेकिन एक हकीकत है बयान कर रहे थे। तो क्या हुआ, लोगों ने आपके सामने गाली दी, खासतौर पर ताइफ का एक मुकाम। मैं आपको बताता हूँ, उम्मत के साथ प्यारे नबी की मेहरबानी बता रहा हूँ, उसी मेहरबानी की वजह से आज अनवार चमक रहा इस्लाम के। आप अगर हमदर्दी छोड़कर खामोश बैठ जाते हैं तो आज ये अनवार चमकते नजर नहीं आते। ये हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोहब्बत उम्मत के साथ प्यार चाहत का नतीजा है जो अनवार हर तरफ नजर आ रहा है इस्लाम के कुरान पाक के। मैं उसी की तरफ इशारा कर रहा हूँ। अब आपको बेदबी की गई, उसके बाद क्या हुआ, चल बच्चे कम अखल होते, जो बोलो वो काम कर देते, पत्रे देके प्यारे नबी पर मारने के लिए कहा, पथराव किया गया, हबीब पाक जख्मी हुए, खून निकला। ये सब मंदिर अल्लाह ने देखा तो अल्लाह का दरियाए जलाल मौजों में आ गया। अल्लाह ने कहा जिब्रील ये सिदरा पे बैठ के तस्बीह करने का वक्त नहीं है, मेरे हबीब को तकलीफ हो गई, जाओ पहले उनके पास। अल्लाह और कहा जाते जाते पहाड़ों के जिम्मेदार फरिश्ते को भी लेके जाओ। अल्लाह ने हर फरिश्ते को एक काम सौंपा है, बस पहाड़ के जिम्मेदार फरिश्ते वो चाहे तो अल्लाह के हुक्म से पहाड़ों को जिधर चाहे ले जा सकते हैं। कहा ये पहाड़ों के फरिश्तों को भी ले जाओ। पहाड़ों के फरिश्ते को अल्लाह ने कहा मेरे हबीब से पूछो जिन्होंने आपको तकलीफ दी है, अगर हुक्म दे दो एक पलक की चुंबिश का इशारा कर दो तो मक्के के दो पहाड़ों के बीच में रखकर आपको तकलीफ देने वालों को पहाड़ों के बीच में मसल दूंगा। अल्लाह सिखा के भेजा है मुझे इजाजत दे तो करूंगा। तो उधर से जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम आए, जो सारे फरिश्तों के सुल्तान और इमाम है, सलातो सलाम करने के बाद प्यारे नबी से अर्ज किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये पीछे पहाड़ों का फरिश्ता आ रहा है, अल्लाह ने हुक्म दे के भेजा है, क्योंकि आपका पैगाम भी अल्लाह ने सुना, पैगाम के जवाब में उम्मत ने जो आपका दिल दुखाया अल्लाह ने वो भी सुना, इसलिए पहाड़ों के फरिश्तों को भेजा है, आप जो चाहे इन्हें हुक्म दे सकते हैं। इतने में पहाड़ों का फरिश्ता रोना खफरोज हुए, हाजिर हुए बारगाह रिसालत में। उन्होंने भी सलात व सलाम अर्ज करने के बाद अल्लाह के हबीब से अर्ज करते हैं या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं पहाड़ों का जिम्मेदार फरिश्ता हूँ, अगर आप इजाजत दे दें आप पलक की चुम्बी भी इशारा कर दें चुम्बी से तो मैं मक्के के दो पहाड़ों को लेकर आपको जिन लोगों ने तकलीफ दिया है उनको पहाड़ों के बीच में रख के मसल दूंगा, फिर आपकी पलक की चुम्बी का इशारा काफी है। वो अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सुना तो क्या कहा, मैं आका की उम्मत के साथ हमदर्दी बता, ऐ जिब्रील तुम भी जहाँ से आए वापिस चले जाओ, ऐ पहाड़ के जिम्मेदार फरिश्ता तुम जहाँ से आए तुम भी वापिस चले जाओ, मैं गजब वाला नबी बनकर नहीं भेजा गया, मैं रहमत वाला नबी बना कर भेजा गया, मैं नहीं चाहता इन पे मुसीबत आ जाए, मुझे उम्मीद है ये लोग मेरी आदतों को नहीं समझे हैं, इनकी पीठ में लहने वाली नस्ल मुझे समझेगी। आज अल्हम्दुलिल्लाह देख रहे हैं आलम इस्लाम में हबीब पाक की बात हक बनकर चमकती है। अल्लाह सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, फखर जावे निजामिया, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हमारा दिल देखा भेजा है ऐसी अदीम आते, खैर मैं तो तक करता हूँ, बड़े बड़े अदीम मतलब उलमा इकराम हमने जलवा करना है निकला, अल्लामा हाफिज गुलाम दस्तगीर कबला आजम अल्लाह उसम आलिया जामिल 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 भी अभी अभी तक कबला है, इंशाल्लाह तआला हजरत का प्यारा नूरानी बहन भी होने वाला है,
पीछे और अभी उलमा तशरीफ फरमाई है, फिर आखिर में सदर में फिर हजरत साथ सारे सदर मस्जिद जाम निजामिया और बानी मदरसे अरबिया अनवार उलूम, अब उनका हक उनकी भी कैसे होंगी ये दुआ होगी, बहुत लंबा चलते रहेगा। साल में एक मरतबा आका के जिक्र में रहे कोई बुरा नहीं, आका के अखलाक करीमा सुनते सुनते हमारे अखलाक सही हो जाते, आका के प्यारे प्यारे अमाल सुनते सुनते अपने अमाल सही हो जाते। अब मैं एक बात बताऊं जी, अखर में ये जो आयत पढ़ रहा था वो ये है, अल्लाह पाक फरमाता है नबी मैंने आपको शाहिद मुबशिर नज़ीर बनाकर भेजा, वो दाई इल्लाह अल्लाह की तरफ उम्मत को बुलाने वाला बनाकर भेजा, पीर भी अल्लाह ही के हुक्म से, अल्लाह कह रहा मैंने ही हुक्म दे के हबीब को भेजा है कि तुम उम्मत को मैं जो पैगाम दे रहा हूँ उधर बुलाऊ, वो सिराज मुनीरा, और मैं जो कह रहा था प्यारे नबी को रोशन चिराग बना के भेजा, रोशन सूरज बना के भेजा। ये आखिरी टुकड़ा मैं आपको शाटपा अंदाज में बयान करता हूँ। चिराग के माने दो आते हैं, एक चिराग और एक सूरज। अल्लाह ने ऐसा लफ्ज कलीमा अपने हमारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए बयान फरमाया, सिराज रोशन सिराज बना के भेजा। सिराज के दो माने, चिराग भी सूरज भी। अल्लाह ये कहता मैंने सूरज बना के भेजा, मैंने आपको शम्स बना के भेजा, तो माने सिर्फ सूरज के होते। अगर अल्लाह ये कहता मैंने मिसबाह बना के भेजा, मिसबाह के माने खाली चिराग के होते हैं। अल्लाह ने मिसबाह नहीं कहा चिराग बना के भेजा, शम्स नहीं कहा सूरज बना के भेजा, बल्कि सिराज कहा। सिराज के माने चिराग के भी आते हैं, सूरज के भी आते हैं। अल्लाह सूरज कहता तो सूरज दिन में तो रोशनी देता है, रात में रोशनी नहीं देता। अगर चिराग कहते अल्लाह चिराग कहता, चिराग रात में तो रोशनी देता है दिन में नहीं देता, इसीलिए अल्लाह ने कहा मेरा हबीब सिराज है। ये चिराग भी है, सूरज भी है, दिन में भी फैज जारी है सूरज की तरह, रात में भी फैज जारी है चिराग की तरह। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, अपने अनवार असरार ताकीदा उलूम से आलम को मुनव्वर कर रहे हैं, रोशन कर रहे हैं। इसलिए आयते करीमा में अल्लाह ने फरमाया मेरे हबीब तशरीफ नहीं लाए थे तो क्या था, वह इंसान मिन कब्लु लफी ज़लालिम मुबीन, अगर देखे मेरे हबीब के तशरीफ लाने से पहले लोग खुली हुई गुमराही में थे, मतलब गुमराही के अंधेरियों में भटक रहे थे, मेरा मुस्तफा आया हर तरफ हिदायत का नूर चमक उठा, वही नूर चमकाने वाले नबी हमने तशरीफ लाए। इसलिए हमको बेहद खुशी है क्योंकि ये हबीब की तशरीफ लाने से अबदी जिंदगी समर गई। जैसे चाहे जिंदगी उधार लेते, कुफर की हालत में मर जाते जन्नत से भी महरूम होते, हमेशा दोज़ख में रहते। दोज़ख में कुफर की हालत में मरने के बाद थोड़े दिन रह के नहीं निकालेगा, हमेशा रहते। ये हबीब पाक की बरकत है, आपने पाक की दात तालीम दी, कुरान सिखाया, हमने समझा माना अमल किया, अब हबीब पाक के नालायन के सदक़े में अल्लाह से उम्मीद करते हैं, इसी पर साबित कदम रखते हुए, इसी पर मौत देते हुए कयामत में इसी ईमान के साथ उठाएगा ताकि हम अल्लाह की रहमतों के मुस्ताहिक हो जाएं। जन्नत में जाएंगे अल्लाह का जलवा भी देखने को मिलेगा, प्यारे मुस्तफ़ा का जलवा भी देखने को मिलेगा। आज अल्लाह की आज़मतें हम सुनते हैं, जन्नत के अंदर इंशाअल्लाह देख लेंगे। आज मुस्तफ़ा का हुस्न जमाल सुनते हैं, जन्नत के अंदर वो हकीम और जमील मुस्तफ़ा जिनका अल्लाह ने कोई मिसल नहीं पैदा किया देख लेंगे। सारे अंबिया को सारे औलिया को हम वही देखेंगे, उनकी सोहबत में रहेंगे। ये सब नेमतें हबीब पाक की पाकीज़ा तालीमात की बरकत है, हमने उसको सीने से लगाया, जिनको मुनव्वर किया इसके हकदार हुए। इसलिए हम अल्लाह ताला के अल्लामा शुक्रगुजार हैं, अल्लाह तेरा बड़ा करम है, मैं संभाल लिया बचा लिया, नबी को भेज के बताया, उनके साथ कुरान मजीद भेज के बताया, हमेशा हमारी हिफाजत फरमा, इसी पर काकी माता फरमा, इसी के साथ हमारा फरमा।